दोस्तों, कश्मीर के लिए भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 19 अप्रैल को हरी झंडी दिखाएंगे। दोस्तों, 70 सालों का अधूरा सपना 19 अप्रैल को पूरा होने वाला है, जो कि सभी देशवासियों के लिए गौरव की बात है। वंदे भारत ट्रेन कटरा से शुरू होगी और पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला को पार करते हुए श्रीनगर के रास्ते बारामूला तक जाएगी। दोस्तों, वंदे भारत ट्रेन दुनिया के सबसे ऊंचे रेल ब्रिज चिनाब ब्रिज से होकर गुजरेगी।